46 जैसा कि भाई ये देखो नए हाथ में लगा है, इसके वजह से अपन राइडिंग नहीं कर पा रहे हैं और कुछ 15-20 दिन और जाएगा और तब तक भाई बाइक इल है। तो चलते हैं अपने घर के बाहर, भाई स्कूल है, स्कूल के बच्चे भी छूटने वाले और जाके कॉल स्टार्ट करते हैं और बच्चों का रिएक्शन देखते हैं भाई क्या मिलता है। तो फिलहाल घर से बाहर निकलने के बाद ये बुड्ढी दिख रही है और यहाँ पे अपनी गाड़ी खड़ी है और उधर सामने स्कूल है। तो थोड़ा टाइम में स्कूल के बच्चे छूटेंगे और अपन यहाँ पे अपना बाइक चालू करेंगे। तो देखते हैं भाई रिएक्शन क्या मिलता है भाई। सो पहले इसे चलते हैं भाई, पहले कॉल स्टार्ट करते हैं, उसके बाद चालू करके रैप मारेंगे। तो भाई कवर देखो जैसा निकाल दिया है और ये अपने को देख के पहला भाग क्या है नंचे चेक करो भाई। तो ये है अपने गाड़ी का कॉल स्टार्ट। मेरे को तो लगा भाई पूरा बैटरी डेड हो जाएगा क्योंकि 10 दिन के बाद चालू कर रहा हूँ गाड़ी को। तो ये चेक करो भाई, धीरे धीरे बच्चे लोग का आना चालू। ये देखो अभी यहाँ पर पब्लिक जमा। लगे ना तो भाई वो दिन के बाद गाड़ी चालू किया लेकिन बारिश ने पूरा गड़बड़ कर दिया। क्या मज़ा आया एकदम? हाँ यूट्यूब पे आएगा वीडियो तुम लोग का। यूट्यूब पे डालूंगा मैं भी। हाँ तेरा भी डालूंगा। जाओ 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 घर पे। ये